हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल प्रोग्रेस शॉर्ट हैंड क्लासेस। कई दिनों से कई बच्चों की इंक्वायरी आ रही थी कि भैया जूनियर असिस्टेंट जो 55-12 की पोस्टें जो चल रही है उसका स्किल टेस्ट में कुछ डाउट आ रहे थे, उसके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन वीडियो बनाएं। तो जैसा कि मैंने उस पोस्ट जूनियर असिस्टेंट 55-12 कुछ पोस्टें कम हो गई हैं बट फेमस तो इसी नाम से है 55-12 पोस्ट, तो मैं कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर लाया हूँ। जैसे टाइपिंग होगी दोनों में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। टाइपिंग का जो टाइम मिलेगा वो 5-5 मिनट का होगा, हिंदी के लिए भी 5 मिनट और इंग्लिश के लिए भी 5 मिनट, ठीक है। टाइपिंग को स्टार्ट होने से पहले, आयोग में टाइपिंग स्टार्ट होने से पहले आपका 2 मिनट का ट्रायल मिलेगा, 2 मिनट का ट्रायल मिलेगा, हिंदी में भी 2 मिनट का टाइम मिलेगा और इंग्लिश में भी 2 मिनट का ट्रायल मिलेगा। एक्चुअल टाइपिंग के शुरू होने से पहले 2 मिनट का ब्रेक भी मिलेगा, ठीक है। तो बच्चे बहुत घबरा जाते हैं, इसलिए घबराना नहीं है वहाँ पर। और एक इन्फॉर्मेशन ये है कि 5 की स्ट्रोक्स जो है 1 वर्ड के बराबर होता है। नेट स्पीड इंग्लिश की मांगी गई 30 वर्ड पर मिनट और हिंदी की 25 वर्ड पर मिनट, ठीक है। और इंग्लिश की जो 30 वर्ड पर मिनट है इंटू 5 यानी 150 वर्ड्स, ठीक है। इसमें 5 का मल्टीप्लाई कर देंगे यानी टोटल 750 स्ट्रोक्स चाहिए, ओके। अब टाइपिंग फॉन्ट के लिए बच्चों को डाउट रहता है कि टाइपिंग फॉन्ट उनका इंस्क्रिप्ट पे नहीं है तो क्या कुर्ती हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। हिंदी टाइपिंग फॉन्ट मंगल इंस्क्रिप्ट और साथ में कुर्तीदेव 10 मिलती है वहाँ पर, ठीक है। वर्ड्स, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन ये है कि वर्ड्स जो है हाईलाइटेड होते हैं, ठीक। बच्चे इससे एक्यूरेसी और स्पीड मेंटेन कर पाते हैं। रॉन्ग वर्ड जो होते हैं रेड कलर में हाईलाइट होते हैं, बैक स्पेस जाकर आप उनको करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ज़्यादा बैक स्पेस मत दबाना, ज़्यादा बैक स्पेस आप दबाएंगे तो आपकी स्पीड स्लो हो जाएगी, ठीक है। और वहाँ पर कीबोर्ड मिलते हैं HP के, अमूमन HP के, डेल के और कभी कभी TVS के मिल जाते हैं, ठीक है। तो बच्चों समय बहुत कम रह गया है, अपनी टाइपिंग की स्पीड बढ़ाएं, एक्यूरेसी पर ध्यान दें, ठीक है। और कंटिन्यूअस लगे रहें, ये मत सोचें कि क्या होगा, मेरी टाइपिंग होगी कि नहीं होगी, मैं कर पाऊंगा, तो प्रेशराइज होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत इजी तरीका है। इलाहाबाद हाई कोर्ट से कंपैरिजन करोगे तो उससे कहीं ज़्यादा इजी इसकी टाइपिंग आती है। तो बी फोकस्ड और अपना प्रैक्टिस करते रहें, ठीक है। धन्यवाद।